असा के क्यों ना है असा अपने व्यूअर को एक छोटा सा विकास बढ़ा दे देखो 10 नंबर बाजार लगी थी मिलने हसन माया छोटे छोटे प्राइस दे पूरा प्राइस ना लंडा भी लगा दे ऐसा रहता है नाजी दो लोग चलो गाँव कौन हाय हाय कितना भी तीरा भी है ये रास्ते में कदारेड़ी भी आई है देखो ये ना ब्रेक करना कुछ है भला भी कंट्रोल की थी देखो सिटी भी चेने पे रोड की हालत खराब है बिल्कुल पानी है रोड में उतर रेटा प्यारे प्यारे कबूतर की पितर की आवाज ये मुश्किल है तक नहीं ये मुश्किल हर किताब का रेट है दक्षिणी दाब का रेट है मुश्किल दाब का रेट है ईरानी दाब का रेट है वाह यार ये जो तो बिल्कुल गोरी फ्रेश है ये तो तकरीबन 50,000 होता है लाख रुपए दे बिल्कुल इतनी कम दो रखी पे ये देखो पीला कुत्ता बैठे हुए ये कुत्ता बैठे हुए ये बैठे हुए बैठे ना ये बिल्कुल दो तो नहीं मार लगी पे दो तो नहीं मार लगी पे बिल्कुल पकड़ दे अंदर इतना बेरोजगारी है ये औरतें भी दे बेटे हैं करे पिछले के ना जब लो यार हम दीजिए अरे यार कट है कहते रश चाहिए कहते रश में निकल गई है एक लगता है कि निकल आवे इतना रश 100 रुपये 2.5 किलो मकई सिटे 100 रुपये 2.5 किलो क्या करना बेटी पीछे ना बेटी देखो तो ट्रैफिक भी चलती भी है नाल ट्रैफिक भी कुछ चलती पे रश भी है बिल्कुल रोड दो पे इंतजाम चपड़ाने बिल्कुल बड़ी जगह अस्पताल भी तो बिल्कुल ना नहीं अल्लाह ना करे कि दुख सुख का वजह बिल्कुल यानी कि मरीज वास्ते बड़ी मुश्किलात थी है यार ये गड्ढा जितू मैं ना गड्ढे रेडी लगूं आवे मैंने क्या है सिंधी नस्ल के मुर्गे थे